तो दोस्तों भले आपके पास कोई सा भी कीपैड फ़ोन क्यों ना हो, आपको वो एक मैं तरीका बता दूंगा। वो एक तरीका से आप अपने सारे कीपैड फ़ोन में माइक इजीली लगा सकते हो। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। ये हमारे पास लावा का सेट है। सबसे पहले इसको हम ढक्कन को ओपन कर लेते हैं। तो दोस्तों आपको नाखून लगा करके आपको आसान तरीके से आपको ढक्कन ओपन हो जाएगा। उसके बाद आपको बैटरी को निकाल लेना है। निकालने के बाद इसमें आपको देख लेना है, सिम ट्रे है तो सिम ट्रे निकाल लीजिए, मेमोरी कार्ड है, जो कुछ भी लगा है आप इससे अच्छे से निकाल करके साइड में आपको रख देना है। रखने के बाद आपको जितने सारा स्क्रू है सारे स्क्रू को आपको खोल लेना है। खोलने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, सबसे पहले नाखून लगा कर इसको ढक्कन को आपको ओपन कर लेना है। नहीं तो आप ओपनर से भी इसको ओपन कर सकते हो। तो दोस्तों आप देख सकते हो हमारा ओपन हो चुका है। तो इस तरीके से हम फिर इसको कवर में से अलग कर लेंगे। तो दोस्तों मैंने अलग कर रहा हूँ, आप जैसे कि आप देख पा रहे हैं। तो दोस्तों हमारा ये अलग हो चुका है। अब हमें क्या करना है, आपको ध्यान से देखना है। सबसे नीचे में हमारा देख सके ये गोला वाला माइक है। इससे हमारा माइक ख़राब है, इसे हमें रिप्लेस करना यानी कि बदलना है। तो दोस्तों बदलने के लिए सबसे पहले इस पर हम पेस्ट लगाएंगे। हल्का सा थोड़ा सा हम इस पर पेस्ट लगाएंगे अच्छे तरीके से। ऊपर से इस पर हम अच्छे तरीके से डाल देंगे। तो दोस्तों मैंने इस पर पेस्ट लगाने के बाद आपको क्या करना है, आपको फ़ोन में जो सोल्डिंग होगा सोल्डिंग से इसको हमें छुड़ाना है। छुड़ाने से पहले आपको ध्यान रखना है, ये जो इस साइड जो बटन वाला पत्ता है, ये आपका पत्ता गरम से गल न जाए, इसलिए आपको इस पत्ते को सबसे पहले निकाल लेना है। तो दोस्तों मैंने पत्ता को निकाल लिया। मैंने पेस्ट लगा करके सोल्डिंग में इसको मैं जैसे ही इस पर रखता हूँ 2-4 सेकंड 10 सेकंड रखता हूँ, तो हमारा ये माइक वहाँ से हट जाएगा। इजीली गर्म हो करके सोल्डिंग से हम माइक को आसानी से हटा सकते। अब हमें दोस्तों क्या करना है, अब हमें एक नया सा माइक लेना है। तो दोस्तों मैंने इस माइक को हटा लिया। अब हमें एक नया सा माइक लेना है। माइक लगाने से पहले इस पर आपको सोल्डिंग पेस्ट लगा करके आपको इसको अच्छे से क्लीन कर लेना है। तो दोस्तों मैंने एक, चलिए अब मैं आपको दिखाता हूँ, हमारा ये माइक अच्छे तरीके से हट चुका है। उसके बाद हमें इस पर थोड़ा थोड़ा पेस्ट लगा लेना है। जो भी आप सोल्डिंग करते होइएगा, जो आप पेस्ट रखे हो, वो आपको थोड़ा थोड़ा हल्का हल्का इसके ऊपर जहाँ से आप माइक निकाले वहाँ पर आपको पेस्ट इजली अच्छे से आपको लगा लेना है। लगाने के बाद आपको क्या करना है दोस्तों, आपको फिर से सोल्डिंग से आपको दोनों, ये देखिए सबसे पहले यहीं पे ध्यान देने वाली चीज़ है, आपका जो रेड कलर का जो प्लस का चिन्ह है वो आपको बीच में लगाना है। जो भी आपका प्लस हो रेड कलर में, जैसे आप देख सकते हैं हमारा माइक का जो प्लस वाला है इसको मैंने बीच में लगा लिया। और इसको जो ब्लैक वाला है ना, इसको मैं, ये हमारा ग्राउंड हो गया। इसे हम माइनस कहते हैं, इसको हम कात में लगा लेंगे। प्लस वाला को बीच में लगाना है और माइनस वाला को इसको साइड में लगाना है, किसी भी साइड आप लगा सकते हो। तो ये तरीका था। आप इस तरीके से कोई सा भी माइक में प्लस वाला को आपको बीच में और माइनस वाला को आपको साइड में लगा लेना है। तो मैंने अच्छे से इसको माइक को मैंने इस पर बैठा दिया है, लगा दिया है। अब हमें इसे ब्रश से अच्छे से क्लीन कर लेना है। ये हमारा बिल्कुल साफ़ हो जाना चाहिए। आपको उस तरीके से अच्छे से आपको क्लीन कर लेना है। क्लीन करने के बाद हमारा माइक आप देख सकते हो बिल्कुल अच्छे तरीके से, बिल्कुल परफेक्ट तरीके से हमारा माइक लग चुका है। तो इसको हम क्या करते हैं, सबसे पहले इसको हम पत्ता को अच्छे तरीके से इसमें हम बैठा लेते हैं। आपको ध्यान से देख करके आपको पत्ता को बैठा लेना है ताकि हमारा बटन, सभी का सभी बटन काम करे। बहुत सारे भाई यहीं पर ही गलती कर देते हैं, पत्ता को तो निकाल लेते हैं लेकिन उसको बैठाने का तरीका पता नहीं है। इसके लिए मैं अलग से एक वीडियो लेकर के आऊँगा कि आपको पत्ता को कैसे बैठा लेना है। तो दोस्तों आप देख सकते हो हमारा माइक लग चुका है। हम इसके ऊपर मैं तार को मोड़ करके इसके ऊपर अच्छे से मैं बैठा देता हूँ। बैठाने के बाद इसका जो कवर है, कवर में मैंने इसको लगा लेता हूँ। लगाने के बाद ये इसमें सारे जो स्क्रू नट है आपको अच्छे तरीके से कस लेना है। जैसे आपको लाइव प्रूफ दिखा रहा हूँ दोस्तों, इस वीडियो को लाइक ज़रूर करना, आपको बहुत अच्छा नॉलेज दिया हो। ये तरीका से आप कोई सा भी मोबाइल में माइक लगा सकते हो। तो दोस्तों मैंने आपको सभी कुछ बता दिया, तो इसको मैं बैक कवर में लगा लिया, फ्रंट वाला भी लगा लेता हूँ। लगाने के बाद अब हम इसको ऑन करेंगे। ऑन, चलिए दोस्तों हम सबसे पहले मैं ऑन कर लेता हूँ। तो इसको मैं बैटरी को मैं लगा लेता हूँ। तो दोस्तों आप देख पा रहे होंगे इसमें जो आपको बैटरी है, बैटरी का लगा लेना है। सिम कार्ड जो भी है, जितना सारा आप निकाले हो सभी कुछ आपको इसमें से लगा लेना है। तो दोस्तों मैंने सिम भी लगा लिया। अब हम इसमें बैटरी भी लगा लेते हैं। लगाने के बाद आपको कवर को लगा लेना है। आपको स्क्रू भी कस लेना है। दोस्तों मैं फ़िलहाल भूल चुका हूँ स्क्रू लगाने का।
उसको आप इग्नोर करना। अब इसको ओपन करते हैं तो दोस्तों आप देख सकते हो ये हमारा फ़ोन ओपन हो चुका। और इस तरीके से आप अपने फ़ोन में माइक लगा सकते हो। तो दोस्तों आपको वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताना।